સ્પંદન પ્રશ્ન બે તુફાન કાવ્ય કા સમગાન કીજે ટિપ્પણી આવશે ટેકોડિયા પર કાવ્ય કો સુનાઈએ ફર લય તાલ ધ્યાન રખતે હોય ઇ કક્ષામાં સભી છાત્ર મિલકત સમોગાન કરે ચાલો મિત્રો વિડિયોને આગળ વધારતા પહેલા આપણી એપ્લિકેશનની માહિતી લઈ લઈએ પ્લે સ્ટોરમાં જઈને વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશનની એપ્લિકેશન તમે ડાઉનલોડ કરી શકો છો ત્યારબાદ તેમાં મોબાઈલ નંબર ડાયલ કરીને તમે સેન્ડ ઓટીપી આપ્યા બાદ પેજ ખુલશે તે પેજ પર એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટીના દરેક પેપરો મળી જશે ત્યારબાદ આ પેજ ખોલતા તમને દરેક ધોરણો જોવા મળશે કોઈ પણ ધોરણ પર ક્લિક કરતા તમને તેમના વિષયો જોવા મળશે કોઈ પણ વિષય પર ક્લિક કરતા તેમના પાઠ જોવા મળશે કોઈ પણ પાઠ પર ક્લિક કરતા તેમાં પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાન પોથી સોલ્યુશન અભ્યાસ સોલ્યુશન અને ગાલા સાધ્ય પોથીના સોલ્યુશનો જોવા મળશે ચાલો મિત્રો વિડીયોને આગળ વધારતા પ્રશ્ન ત્રણ પ્રશ્નો કે મૌખિક ઉત્તર દીજીએ पहलू तूफान की और घुमा दो नाविक निज पतवार ऐसा कवि ने क्यों कहा है तो जवाब तूफान कठिनाइयों का प्रतीक है कठिनाइयों से घबरा कर भागना कायरता है कठिनाइयों का डक्कर सामना करने में ही बहादुरी है जीवन में आने वाली कठिनाइया मनुष्य को बहुत कुछ सिखा देती है इनमें से हमें हमेशा आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलती है इसलिए कवि ने नाविक से कहा है कि तुम अपनी नाव तूफानों की ओर घुमा दो बीजो सागर भी तो यहाँ पहुंचाने में कहा पहुंचाने की बात की गई है जवाब सागर भी तो यहाँ पहुंचाने। इस वाक्य में मनुष्य के साहस और शक्ति की बात की गई है कवि कहना चाहते हैं कि इसे कोई कठिनाई नहीं है जिसका हल मनुष्य के पास न हो तीजो समस्या आने पर हमें क्या करना चाहिए तो जवाब आवश्य समस्या आने पर हमें भयभीत नहीं होना चाहिए शांति और धीरज से समस्या का उचित उपाय खोजना चाहिए चौथो इस अंधड़ में साहस तोलो का क्या अर्थ होता है तो जवाब आवश्य इस अंधड़ में साहस तोलो का अर्थ है कि यह तुम्हारे साहस की परीक्षा का समय है ऐसे कठिन समय में ही मनुष्य को अपने आप को परखने का मौका मिलता है प्रश्न चार कविता को पढ़कर उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहलो किताबें कुछ कहना चाहती है किताबों में चिड़िया चह चहाती है किताबों में खेतियां लहलहाती हैं। है किताबों में झरने गुनगुनाते हैं परियों के किस्से सुनाती है किताबों में रॉकेट राज है किताबों में साहस की आवाज है किताबों का कितना बड़ा संसार है किताबों में ज्ञान की भरमार है क्या तुम इस संसार में नहीं जाना चाहोगे किताबों में कुछ कहना चाहती है तुम्हारे पास रहना चाहती है तो जवाब आवश्य पहलू किताबों में कौन चहकता है तो जवाब किसे किस सुनाती है तो जवाब के। किताबों में किसके लहलहा लग की बात है जवाब आतीयों के बीजू नीचे दिए गए शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए पेलु परिया तो वाक्य बन परिया स्वर्ग में रहती है बीजु किस्सा तो तेनो वाक्य बन राम ने मुझे एक किस्सा सुनाया संसार। उद्यम से आपके संसार में चार चांद लग जाएंगे चौथो भरमार तो वाक्य बंशे मेले में खिलौने में की भरमार थी त्रिजु निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए किताबों में क्या क्या है तो जवाब आवश्य किताबों में चिड़ियों की चौचहाट खेतों का लहलहाना झरनाओं का गुनगुनाना परियों के किस्से रॉकेट का राज साइंस की आवाज और ज्ञान का भंडार बीजू हमें किताबें क्यों पढ़नी चाहिए तो जवाब आसे किताबों से हमें तरह तरह की जानकारी मिलती है किताबों को हमारा ज्ञान बढ़ाती है वे हमारे मनोरंजन करती है इसलिए हमें किताबें पढ़नी चाहिए त्रीजो किताबों में ज्ञान की भरमार है ऐसा कवि ने क्यों कहा है तो जवाब आ किताबों से हमें इतिहास भूगोल नागरिक शास्त्र आदि का ज्ञान होता है विज्ञान का ज्ञान भी हमें किताबें देती हैं। धर्म और अध्यात्म का ज्ञान भी पुस्तकों से मिलता है हमें पुस्तकों से विविध विषयों का ज्ञान मिलने से हम कह सकते हैं कि ज्ञान की भरमार इस काव्य को उचित शीर्षक दीजिए तो जवाब उचित शीर्षक है किताबें। प्रश्न पांच चित्र देखकर नीचे दिए गए शब्दों की मदद से छोटी सी कहानी बनाकर अपने वर्ग में सुनाई तो कहानी बंशे भोलू नाम का एक लड़का था नाम के अनुसार ही वह स्वभाव से बहुत भोला था एक दिन वह माँ से पैसे लेकर पास के गांव से मेले में गया साथ में उसका बड़ा भाई भी था मेले में भोलू ने एक खिलौने वाले के पास ढेर सारे खिलौने देखे कई बच्चे उससे खिलौने खरीद रहे थे भोलू ने दो रुपए में एक मुर्गा खरीदा उसे सुरक्षित रखने के लिए उसने मेले से एक बक्सा खरीदा बक्से में मुर्गा रखकर दोनों भाई घर लौटे। मुर्गियों के खिलौने के कारण भोलू बहुत खुश हुआ था रात में उसने माँ से कहा माँ तू सबेरा होने पर मुझे मत जगाना मुर्गा बांग देखा तो मैं आप ही उठ जाऊंगा माँ मुस्कुराई और चुप रही सबेरा हुआ सूरज भी निकल आया भोलू बहुत देर से उठा उसने माँ से पूछा क्यों मुर्गे ने सुबह बाग नहीं, नहीं दी माँ बोली अरे भोलू तू तो सचमुच बहुत भोला है भला मिट्टी का मुर्गा कई बाग दे सकता है यहाँ सुनकर भोलू की सारी खुशी छूमंतर हो गई प्रश्न आपके गांव के बाद में आए इस समय आप क्या करोगे गांव छोड़कर चले जाओगे या गांव वालों की मदद करोगे अपने विचार कारण सही बताइए जवाब गांव में बाढ़ आ जाए तो मैं अपने गांव में ही रहूँगा और अपनी यथाशक्ति गांव के लोगों की मदद करूँगा गांव पर आपत्ति आने पर गांव छोड़कर भागना तो कायरता है आपत्ति से समय अपने गांव वालों की मदद करना हमारा कर्तव्य है मैं अपने पड़ोसियों और मित्रों के परिवारों की तरह से सहायता करूंगा मैं यथाशक्ति उनकी जरूरतों को पूरा करने का प्रयत्न करूंगा उस समय यही मेरा धर्म होगा और मैं साहस पूर्वक इस धर्म का पूरी तरह से पालन करूंगा प्रश्न सात नीचे दिए गए वाक्यों में रेखांकित शब्दों के विशेषण बनाए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए पहलू उनकी खाली जगह से सारा नगर परिचित था तो जवाब आवश्यक ईमानदारी विशेषण आवश्य ईमानदार व्यक्ति है बीजू हमारी खाली जगह लोगों ने उपयोगी होगी अमीरी वाक्य बन इस होटल में अमीर लोग ही जाते हैं तीजो हिमालय पर्वत की ऊंचाई देखने वाला एक है तो जवाब ऊंचाई, वाक्य से योग्यता से ही ऊंचा पद मिलता है चौथो लक्ष्मीबाई वीरता पूर्ण लड़ी वीरता वाक्य से शिवाजी वीर पुरुष थे पांचवे दूसरों की बुराई करना पाप है तो जवाब बुराई વાક્ય બનશે હમે બુરે દૂર રહે વાક્ય મેલ્ટા ચોર કોતવાલુ વારી હૈત તુ મુજે દે રહે હો અરે વાહ ઉલ્ટા ચોર કોતવાલ કો બીજો ન રહેગા બાસ ન બજેગી બાસોરી તો તેનું વાક્ય બનશે टीवी के कारण तुम लोग पढ़ नहीं सकते तुम्हारे लिए यही अच्छा रहेगा कि टीवी ही निकाल दिया जाए न रहेगा बास और न बजेगी बासुरी त्रीजों चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात वाक्य बंशे रामू को सिर्फ दो महीने के लिए नौकरी मिली थी दो महीने होने पर रामू ने कहा चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात चौथों अब पछताए हो तो क्या अब चिड़िया चुग गई खेत तो वाक्य बन राकेश परीक्षा में अनिर्ण हो गया तो परीक्षा के लिए पर्याप्त परिश्रम न करने पर पछता रहा उस समय आलसी बेटे से पिता ने कहा अब पछताए हो तो क्या अब चिड़िया चुग गई खेत थैंक यू